ये देखो जी पुल टुट गया ने डैम का। जी बिस्मिल्लाह। ये आप सामने वो घर में सारे लोग इस वक्त फैमिलीज मौजूद हैं और आप देख सकते हैं इस वक्त फैमिलीज छतों के ऊपर चढ़ी हुई हैं। लोग घर के घरों से बाहर खड़े हुए हैं मर्द हज़रात, और यहाँ पर पानी की सतह मुसलसल बुलंद हो रही है। वो सामने आप देखें दरवाजे के साथ ये लोग अपना घर सेव कर रहे हैं, सामान सेव कर रहे हैं।